आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फायरवोल्ट की हरिकेन स्मार्ट वॉच। आज इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। इसके अंदर वॉच मिल जाती है। इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? इसकी चार्जिंग केबल और कुछ पेपर वर्क मिल जाता है। इसको ऑन करके देखते हैं गाइस। ऑन हो चुकी है। आप इसको एंड्रॉयड और iOS आईफोन में भी कनेक्ट कर सकते हैं। इसका ऐप आ जाता है द फिट ऐप के नाम से। प्ले स्टोर ऐप स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इसको। इसकी